हेलो भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। यार मार्केट से मैं 2 लव बर्ड्स तो लेके आ गया था, नर और मादी। लेकिन मैंने लोगों से पूछा कि यार इनकी जो गर्मियों में खुराक होती है इनको क्या देना चाहिए। कुछ लोगों ने कहा कि भाई ये जो धनिया और पुदीना, जो गाजर, तूरी होती है, ये शौक़ से इन गर्मियों में तो खाते हैं ये। लेकिन मैंने तो इनको हर चीज़ ऐसी दी, इनको तो कोई भाई शौक़ ही नहीं है इन चीज़ों खानों-पीनों में। फिर मैंने सोचा कि भाई मैं इनको धनिया देता हूँ, अपना ये धनिया वगैरह ये भी नहीं खाया। दाना-पानी जैसे ही मैंने डाला है तो ये बस तो टूट पड़े। अब मुझे तो मैंने कभी पाला ही नहीं है, तो मेरा ये शौक़ था, तो मैंने सोचा यार मुझे तो समझ में नहीं आ रही। तो इसलिए भाई अगर आप में से जिसके पास भी लव बर्ड्स हैं, तो मुझे कमेंट में बताइए कि यार इनको गर्मियों में क्या खिलाना चाहिए। शुक्रिया।